राम राम भाई सारा ने। हमारी रनिंग हो गई है गाइस और धूप आ गई है। आज मौसम बहुत अच्छा है क्योंकि आपको दिख रहा होगा सब कुछ क्लियर दिख रहा है। मेरी एक वीडियो पर एक भाई का कमेंट आया था गाइस कि डेली तू 10 किलोमीटर रनिंग कर और फिर अपने आप में चेंज देख। तो मैं उस भाई से कहना चाहता हूँ कि स्टार्ट में 10 किलोमीटर रनिंग में एक साथ नहीं कर सकता हूँ, बट डे बाय डे मैं उस रनिंग को बढ़ाऊंगा भाई। और रिजल्ट मुझे मिले या ना मिले, बट मेरे अंदर बहुत सारा चेंज देखने को मुझे मिलेगा, ये मुझे पता है। ये भाई डेली आता है और मुझे हाय बाय करता रहता है। इससे बहुत अच्छा लगता है। कोई हमें हाय करता है, कोई गाड़ी से हॉर्न बगाता है। और आज तो ट्रक वाले भैया ने क्या किया था आप वीडियो में देखना गाइस, बहुत अच्छा लगेगा। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है वैसे।